हेलो गाइस, वेलकम बैक टू चैनल। तो फिर हाजिर एक नई वीडियो के साथ। तो आज हम इस वीडियो में एक प्रिंटर के लेके आए हैं जो कि एचपी का है, लेज़र Z3050। तो इसमें एक प्रॉब्लम आ रही है जो कि ऑलमोस्ट सभी लेज़र प्रिंटर में सेम दिक्कत होती है। अगर आपके पास ये प्रिंटर नहीं है, कोई और है, तो उसमें भी ये दिक्कत आ रही है। तो ऐसी फिक्स होगी जो हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो हेलो फ्रेंड, मेरा नाम विजय। अगर आप चैनल पर नए, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ वाले बेल आइकन पर क्लिक करें, जिससे अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अभी देखिए, यहाँ पे पावर कोड लगाऊंगा और यहाँ पे आवाज़ आएगी। पावर कोड लगाने के बाद ये इंटरलाइन ऑन करेंगे प्रिंटर को पहले। कुछ इस तरह का साउंड इसमें आ रहा है, कुछ इस तरह का साउंड इसमें आ रहा था। इस साउंड को कैसे फिक्स करना है, इसका गियर साइड में प्रॉब्लम है, मैंने आपको काफ़ी वीडियो में बताया भी है। तो अगर आपके पास 10-20 प्रिंटर 10-18 है, एचपी का, कैनन का कोई प्रिंटर है, उसमें सेम ही प्रॉब्लम आ रही है, सेम दिक्कत है। जैसे मैं इस वीडियो में सॉल्व करूँगा वैसे ही सॉल्व होगी। तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन पे क्लिक करें, जिससे अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इस प्रिंटर को ओपन करते हैं। ओपन करने का मेथड वही है जो मैंने पुरानी वीडियो में बताया है। यहाँ से इसको ओपन करेंगे, स्क्रू इसके निकालेंगे, उधर स्क्रू निकालेंगे और ये स्कैनर यूनिट है इसको बाहर निकालेंगे और प्रिंटर जो है ओपन होकर हमारे सामने आ जाएगा। तो इसको ओपन करते हैं। उसके बाद आपको वो सेट दिखाता हूँ गरारियों का कैसे ओपन होगा, ताकि वीडियो लेंथी ना हो, लंबा ना हो वीडियो, इसलिए मैं इसको कट करता जाऊँगा वीडियो को। यहाँ से इसको पहले ओपन कर लेते हैं। हम सीधा ही गियर सेक्शन पे जाएंगे जहाँ पे ये दिक्कत है। तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें। तो यहाँ से हमने स्क्रू इसके ओपन कर दी, ये वाले नीचे वाले, और ये साइड वाला जो गियर का सेक्शन था, इसका जो कवर था उसको ओपन कर दिया। और उसके बाद ये मदरबोर्ड आया, ये ऐसा कुछ दिखने में देखिए दिख रहा है। तो उसके बाद ये मदरबोर्ड निकालेंगे, यहाँ पे स्क्रू है, यहाँ पे स्क्रू है, सभी स्क्रू निकालेंगे, मदरबोर्ड निकलेगा। उसके बाद देखिए नीचे इसके ना गियर सेट है, ये गियर सेट निकालेंगे जिसमें हमें दिक्कत आ रही है। मैं बताऊंगा कौन सा गियर में प्रॉब्लम है, वो आपको चेंज करना होगा। उसके बाद आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी, ठीक है। तो अभी हम इसको पहले जो जितने भी पत्तियाँ हैं सभी निकाल देते हैं और ये मदरबोर्ड बाहर निकालते हैं। उसके बाद आपको वीडियो में बताऊँगा कौन सी जो है गियर चेंज करना है। तो गाइस, इसका जो मदरबोर्ड निकाल दिया हमने, साइड में रख दिया प्रॉपर, सभी मदरबोर्ड के साथ इसको बाहर रख दिया। अभी इसका गियर सेट निकालेंगे जिस पे जहाँ पे दिक्कत है। यहाँ पे देखिए गियर सेट निकालने के लिए 1 2 3 4 और 5 स्क्रू निकलेंगे। उसके बाद गियर सेट को ऐसे ही उठाना है ताकि आपकी गियर में कोई दिक्कत ना आए। और ये क्योंकि ऐसे ही रखना है, अगर बाद में कोई सेटिंग हिल गई तो आपको दिक्कत होगी। आप पहले इसको निकालने की पहले एक बार फ़ोटो खींच ले, अगर आप पहली बार इसको काम कर रहे हो तो, ताकि आप फिर से वहीं पे लगा सकें। अभी हम इसको निकाल के इसका पोर्शन को ऐसे उठा लेंगे और गियर चेक करेंगे कौन सा गियर में गरारी मिस है और मिसिंग है, उसको गियर को हम चेंज कर देंगे। तो वीडियो बने रहे, बताता हूँ कौन सा गियर में प्रॉब्लम है, वही गियर आपको चेंज करना है। तो गाइस, हमने ये पूरा सेट जो गियर सेट बाहर निकाल दिया। कुछ दिखने में ऐसा, इसमें 1 2 3 4 5 6 7 8 गरारी हैं, गियर सेट है। इसमें से एक गियर सेट में प्रॉब्लम है, वो हमें फाइंड करना पड़ेगा और उसमें देखेंगे कौन सी गियर सेट में दिक्कत है, वो चेंज करेंगे। उसके बाद ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। मैं अभी चेक करता हूँ, उसके बाद आपको बताता हूँ कौन से गियर सेट में प्रॉब्लम है। तो वीडियो बन रहा है, वीडियो को लाइक जरूर कर दे और चैनल पे नए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले, साथ वाले बेल आइकन पे क्लिक करें, जिससे अगली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। पर अभी इसको हम बताएंगे कौन सा इसका गियर चेक करना है, तो उस वीडियो में बने रहें। तो फ्रेंड, यहाँ पे हमने पूरा गियर सेट चेक कर लिया, ये भी ठीक है और ये भी अभी सभी ठीक है। इसमें जो दिक्कत है, ये वाला गियर सेट में दिक्कत है, इसको हम मेन प्राइमरी गियर सेट कहते हैं। इस गियर को सेट को चेंज करना पड़ेगा, तब जो आके हमारी दिक्कत, इसकी प्रॉब्लम जो फिक्स होगी। तो उसके लिए हमें ये यूनिट बाहर निकालना पड़ेगा, ये वाला। तो ये काफ़ी डिफ़िकल्ट हो जाएगा आपके लिए। अगर आपको नहीं मालूम कैसे करना है, आप पहले फर्स्ट टाइम कर रहे हो, तो मैं आपको सलाह दूंगा टेक्नीशियन से करवाएं, क्योंकि ये जो नीचे वाला गियर है, ये सब कुछ ओपन करने के बाद आप जाके इसको ओपन कर पाएंगे, उससे पहले नहीं होगा। अगर ऊपर वाले में दिक्कत है तो आप खुद से कर सकते हैं, अगर नीचे में दिक्कत है तो पूरा प्रिंटर को खोलना पड़ेगा। इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा, आप टेक्नीशियन से इसको चेंज करवा सकते हैं, मेरे से भी कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं आपकी इस मदद कर सकता हूं इसके लिए। तो चलिए इसको अभी चेंज करते हैं। उसके बाद प्रिंटर को इंस्टॉल करके फिटिंग करके इसकी प्रॉब्लम जो फिक्स हो जाएगी, मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगा और प्रिंट भी निकाल के दूँगा। वीडियो में बने रहे। तो गाइस, हमने ये वाला जो हिस्सा था इसका यहाँ से निकाल लिया, यहाँ से था प्रॉपर, तो इसको हमने निकाल लिया पूरे का पूरे को। इसमें जो गियर सेट था मैंने बताया था, वो यहाँ से निकला, ये हमारे पास है। हमने इसको निकाल के साइड में रख दिया, इधर साइड में रख दिया। और अब इसको हम चेंज करेंगे। ये हमने नया मंगवाया ये वाला गियर सेट। इसकी दिक्कत इस वजह से वो आवाज़ जो है साउंड कर रहा था प्रिंटर। तो इसको हम अभी इसमें डालेंगे और उसके बाद चेक कराएंगे आप कोई प्रॉब्लम फिक्स हुई है या नहीं। तो आप इस वीडियो में बने रहे और साथ के साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको ये
इसमें जो है प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाए और आपको कोई दिक्कत ना हो। तो हम इसको अभी इस पर फिट करते हैं। यहाँ पे ऐसे लगेगा, उस यहाँ पे देखिए ऐसे लगेगा। इसको फिट करने के बाद मैं आपको वीडियो में रेगुलर प्रिंटर निकाल के दिखाऊंगा भी इसमें जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो गया। तो वीडियो में बन रहे, वीडियो को लाइक भी जरूर कर दें। जब इसका पूरी फिटिंग करने के बाद, इसको प्रिंट निकालने के बाद आपको एक टेस्ट पेज भी दिखाऊंगा। तो वीडियो में बने रहे और लाइक ज़रूर कर दें। तो गाइज़ अभी हमने प्रिंटर को पूरा फिटिंग कर दिया, इसका इंस्टॉलेशन प्रॉपर स्कैनर वगैरह लगा के फिट कर दिया, गरारी नई डाल दी। और साइड में अभी इसका मैंने कवर लगाना, देखिए अभी इधर से ओपन है और प्रिंटर की केबल कंप्यूटर के साथ अटैच कर दिया। उधर से भी अभी ओपन है, ये इधर से भी। पहले हम इसका टेस्ट पेज एक बार चेक कर लेते हैं ओके है या नहीं। तो यहाँ पे मैंने इंस्टॉल कर लिया है कंप्यूटर में अपने। यहाँ पे मैं टेस्ट पेज कमांड देता हूँ और अभी यहाँ पे हम चेक करते हैं इसको। देखिए कमांड इसकी आती नहीं, तो ये मैंने कमांड डाली, देखिए आवाज़ इसकी बिल्कुल बंद हो चुकी है और ये यहाँ पे प्रिंट आउट भी निकल चुका है। और इसका प्रिंट की क्वालिटी देखिए क्या ज़बरदस्त क्वालिटी है ये प्रिंट की। ये देखिए एक एक अक्षर अच्छे से पढ़ा जाता है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। अगर आपके प्रिंटर में वैसी दिक्कत आ रही है, ये सिर्फ इस मॉडल की नहीं है, आपका जो भी लेज़र प्रिंटर है ना, LB 3910 20 18 HP का, कैनन का कोई भी प्रिंटर है, इसमें ऐसी प्रॉब्लम आ रही तो ऐसे ही फिक्स होगी। तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। तो इस वीडियो को लाइक कर दे, अगर चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब करके साथ वाले बेल आइकन पे क्लिक करें, जिससे अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। फ़िलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।